Students, today we talk about the quadratic equation. In last class, you study the linear equation. Linear equation is the equation of one variable with degree 1. Is of the form ax plus b is equal to 0. For example, in last classes, you studied 2x minus 3 is equal to 0. You calculate the value of x is 3 by 2 by solving this. Okay? Now, in this class, we studied about the quadratic equation. Quadratic equation is the equation in one variable with highest power of variable is 2. क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक इक्वेशन है ऑफ वन वेरिएबल जिसमें एक ही वेरिएबल होगा जैसे इसमें एक ही वेरिएबल है एक्स विद हाईएस्ट पावर ऑफ द वेरिएबल इज 2 लेकिन उस वेरिएबल की हाईएस्ट पावर क्या होगी 2 जैसे इसमें हाईएस्ट पावर क्या है 1 ठीक है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक ऐसी इक्वेशन है ऑफ वन वेरिएबल विद हाईएस्ट पावर ऑफ द वेरिएबल इज 2 The highest power of variable is called degree of equation. जो highest power होती है उसको क्या बोलते हैं हम लोग degree of equation. जैसे linear में highest power 1 है तो linear की degree क्या है? 1. So quadratic equation एक ऐसी equation होगी one variable में जिसकी highest power क्या होनी चाहिए? 2. It is of the form ax square bx plus c is equal to 0. Here we see clearly के x is the one variable and the highest power of x is 2. Therefore this equation is called quadratic equation highest power 2 hai so we called also the degree of equation is the 2 any polynomial equation is the equation if it contains equality sign agar isme ye equality sign hai to hi equation hai otherwise it is simply called polynomial aur agar uski degree 2 hai to then it is called quadrate polynomial For example, अगर simple आ जाए ax square bx plus c, we don't have equality sign. It is a quadrate, but it is not a equation. It is called quadrate polynomial. A, b, c are called the coefficients of the equation. A is the coefficient of x square, whereas b is called coefficient of x. And c is the constant term. A क्या होता है? Coefficient of x square, b coefficient of x and c उसके साथ कोई भी variable नहीं है, कोई x नहीं है, so it is called the constant term. Is that clear? Quadratic equation एक ऐसी equation है one variable में जिसकी highest power क्या होगी 2 और इसमें equality का sign होगा, so it is called the quadratic equation. A, B, C are the coefficients of the variable, where A is the coefficient of x square, B coefficient of x, and C के साथ कोई भी variable नहीं है, so C is called constant term. There are different types of quadratic. Quadratic
ax square bx plus c equal to 0. Complete or incomplete? Complete quadratic is that quadratic in which a, b, c all are present. A, b, c all are present. Then it is called complete quadratic. For example, 3x square 4x plus 7 equal to 0. So x square ka coefficient bhi hai, x ka coefficient bhi hai, constant term bhi hai. So it is called complete quadratic. If anyone of b or c is absent, a to absent ho hi nahi sakta. If there is a absent, तो ये अगर a ही absent हो गया, a is absent, तो ध्यान से देखो क्या होगा, तो सिर्फ यही रह जाएगा, bx plus c is equal to 0, तो वो quadratic रहेगी नहीं, वो linear हो जाएगी, so a तो absent हो ही नहीं सकता, remember this, ठीक है, so if b or c is absent, then quadratic is called incomplete quadratic. अगर B और C में से कुछ absent हो जाए, तो वो क्या हो जाएगी? Incomplete quadratic. Incomplete quadratic दो तरह की होती है. Pure quadratic और impure quadratic. Pure quadratic क्या होती है? If B is equal to 0, मतलब coefficient of x 0 हो जाए, मतलब सिर्फ ऐसी रह जाए ax square plus c is equal to 0, then it is called pure quadratic, means 2x square plus 7 equal to 0, it is also called pure incomplete, moreover it is called pure quadratic, is that clear? But if only C is 0 and B is also 0, then it is impure quadratic. Matlab, agar aisi quadratic aa jaye, ax square plus bx is equal to 0, ya ax square equal to 0, then it is called impure quadratic. But this type of quadratic, ax square bx equal to 0, is also called adequate quadratic. एक और नाम है इसका, है तो incomplete, impure, पर इसको क्या कह देते हैं हम लोग, adefected quadratic. It is also called adefected quadratic, adefected quadratic. Is that clear? समझ आई है कि नहीं आई? Quadratic वो है जिसमें पहली बार degree 2 है और equation का sign है, तो उसको quadratic equation करेंगे. अगर a, b, c तीनों present है, तो वो complete quadratic हो जाएगी. अगर b और c में से कुछ absent है, तो वो incomplete quadratic हो जाएगी. Incomplete दो तरह की होती हैं, pure और impure. प्योर जिसमें सिर्फ b एब्सेंट हो, मतलब कोई इस तरह की 2x square plus 7 equal to 0, that is the pure quadratic, ठीक है. इम्प्योर क्वाड्रेटिक क्या हो जाएगी, जिसमें b भी हो सकता है, c भी हो सकता है, दोनों भी हो सकते हैं एब्सेंट, तो that is the इम्प्योर क्वाड्रेटिक. यानी कि अगर ax square plus bx equal to 0 या ax square equal to 0 आ जाए, तो वो इम्प्योर क्वाड्रेटिक है. और इम्प्योर क्वाड्रेटिक को एक और नाम दिया गया है, वो भी इस पर्टिकुलर टाइप को, जिसमें c एब्सेंट है, तो इट इज कॉल्ड द एडिफेक्टेड क्वाड्रेटिक. उसको क्या कहेंगे हम लोग? एडिफेक्टेड क्वाड्रेटिक कहेंगे. इज दैट क्लियर? अब जितनी डिग्री होती है, नंबर ऑफ जीरोस इज इक्वल टू डिग्री ऑफ इक्वेशन. एक रूल है हमारे पास, जीरोस को कई बुक्स में रूट्स भी कह देते हैं,
उतने ही जीरोस या रूट्स होते हैं जितनी उसकी डिग्री होती है। अब क्वाड्रेटिक की डिग्री क्या है? 2। तो इसके रूट्स या जीरोस भी कितने होंगे? 2 ही होंगे। हमेशा एक पॉलिनोमियल इक्वेशन के उतने ही रूट्स या जीरोस होते हैं जितनी उसकी डिग्री होती है। अब इसकी डिग्री क्या है? 2 है हाईएस्ट पावर, तो उसमें रूट्स और जीरोस भी क्या होंगे? 2 ही होंगे जो हमें निकालने पड़ेंगे। अब आपको क्वेश्चंस कैसे आएंगे? एक तो क्वेश्चंस आएंगे कि जीरोस निकालो, ठीक है, और एक क्वेश्चन ये भी आ सकते हैं पेपर में कि ये बताओ क्वाड्रेटिक है कि नहीं है। तो आपने देखना ये है कि अगर उसको सॉल्व करने के बाद उसकी डिग्री 2 रह जाती है तो वो क्वाड्रेटिक है, वरना क्वाड्रेटिक नहीं है। और रूट्स एंड जीरोस आर ऑलवेज सेटिस्फाई द इक्वेशन, याद रखना है, रूट्स आर ऑलवेज सेटिस्फाई द इक्वेशन। कोई भी इक्वेशन हो उसको हमेशा क्या करेंगे? सेटिस्फाई करेंगे, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड अगर उसमें वैल्यू पुट करें तो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू राइट हैंड साइड आनी चाहिए, ठीक है, याद रखना है। रूट्स आर ऑलवेज सेटिस्फाई दी इक्वेशन, रूट्स और जीरोस हमेशा ही इक्वेशन को क्या करेंगे? सेटिस्फाई करेंगे आपको। इज दैट क्लियर? तो एक दो क्वेश्चंस करते हैं आप। फॉर एग्जाम्पल 3x + 2x - 5 + 6 = 2 × 3x + 5 - 6। Is this equation is a quadratic or not? क्वेश्चन आता है, क्या बताओ कि ये जो इक्वेशन है दैट, क्योंकि क्वाड्रेटिक का साइन आ गया तो ये इक्वेशन है, ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक है के नहीं है। तो हम इसको सॉल्व करेंगे और अगर सॉल्व करने के बाद डिग्री 2 रह जाती है तो क्वाड्रेटिक है, वरना क्वाड्रेटिक नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल सॉल्व करते हैं इसको, इससे मल्टीप्लाई जैसे छोटी क्लासेस में करते थे, 6x² ये आ जाएगा -15x + 6, सो इट इज 2 × 3 = 6x + 10 - 6। सॉल्व इट, 6x² - 15x, 6x इधर आ जाएगा, -6x + 6 - 10 + 6 = 0। 6x² 15 + 6 कितना आएगा आपके पास? 21x, और इसको सिंप्लीफाई करा तो क्या आया? +2। तो ये इक्वेशन अल्टीमेट आ गई, तो वी हैव टू सी कि डिग्री 2 बच रही है, देयरफॉर इट इज द क्वाड्रेटिक इक्वेशन। यस, इट इज क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्लियर। अगर सॉल्व करने के बाद डिग्री 2 रह जाती है तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी, वरना क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं होगी आपके पास। इज दैट क्लियर? समझ आया कि नहीं आया? क्लियर? एक और क्वेश्चन करो, ये देखो, बताओ कि ये है क्वाड्रेटिक इक्वेशन के नहीं है। फॉर एग्जांपल 3x - 1² = 5 × x + 8, इज दिस इक्वेशन इज क्वाड्रेटिक और नॉट? सो वी सिंप्लीफाई इट, वी नो दैट a - b की होल स्क्वायर का क्या फॉर्मूला होता है? a² + b² - 2ab, सो 5x, 8 5 = क्या आएगा? 40। सो 9x² - 6x - 5x + 1 - 40 = 0, 9x² - 11x - 39 = 0, इन विच आफ्टर सॉल्विंग वी अगेन गेट द डिग्री 2। सो this is the quadratic equation, yes it is the quadratic equation,
Is that okay? Clear? समझ आया कि आपको एक ऐसे क्वेश्चन आएंगे कि क्वेश्चन देके पूछा जाएगा कि वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है कि नहीं है आपके पास. Is that clear? और कुछ ऐसे भी क्वेश्चन आएंगे कि क्वेश्चन देके पूछा जाएगा कि ये बताओ कि ये उसका जीरो है कि नहीं है, रूट है कि नहीं है. हमने अभी पॉइंट लिखाया है कि रूट्स एंड जीरोस आर ऑलवेज सेटिस्फाई द इक्वेशन. रूट्स एंड जीरोस हमेशा ही इक्वेशन को क्या करते हैं, सेटिस्फाई करते हैं. जैसे क्वेश्चन आया इज एक्स इक्वल टू माइनस थ्री इज द रूट ऑफ इक्वेशन. इक्वेशन दी हुई है आपको 2x स्क्वायर माइनस 7x प्लस 9 इक्वल टू जीरो. क्या ये इसका रूट है कि नहीं है? तो हम क्या करेंगे कि जहां x है उसकी जगह माइनस 3 पुट करेंगे और सिंपलीफाई करेंगे. अगर लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू राइट हैंड साइड आ जाए तो वो रूट है, जीरो है. रूट की जगह जीरो भी लिखा जा सकता है, रूट की जगह जीरो भी लिखा जा सकता है. ये भी पूछा जा सकता है सॉल्यूशन है कि नहीं है. सॉल्यूशन मतलब कि उसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा. तो हम माइनस थ्री की स्क्वायर 7 इंटू माइनस थ्री प्लस 9 इक्वल टू जीरो. थ्री की स्क्वायर 9, 9 टू जा 18 प्लस 21 प्लस 9 इक्वल टू जीरो. तो ये क्या जीरो के इक्वल आएगा ऐड करने के बाद? 30 प्लस 8 38 48 इक्वल. नो, लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू नॉट राइट हैंड साइड. देयरफॉर एक्स इक्वल टू माइनस 3 इज नॉट द सॉल्यूशन ऑफ गिवन इक्वेशन. सॉल्यूशन नहीं है या जीरो नहीं है या रूट नहीं है. अगर रूट और जीरो है तो वो उसको क्या करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए. अगर सेटिस्फाई नहीं कर रहा तो वो सॉल्यूशन नहीं है. एक और क्वेश्चन करके देखते हैं. एक्स इक्वल टू 1/3 इज सॉल्यूशन ऑफ 3x स्क्वायर प्लस 5x माइनस 2 इक्वल टू जीरो. सो वी सब्स्टिट्यूट x की जगह 1/3. 5 इंटू 1/3 माइनस 2. देखिए सेटिस्फाई कर रहा है. 3/9 प्लस 5/3 माइनस 2 इक्वल टू जीरो. ये कटिंग हो गई, 3 रह गया. 1/3 प्लस 5/3 माइनस 2 इक्वल टू जीरो. 3 एलसीएम 1 प्लस 5 माइनस 6 इक्वल टू जीरो. 1 प्लस 5 6, 6 माइनस 6 0. और 0/3 इज 0. यस, दिस इज द सॉल्यूशन. यस, एक्स इक्वल टू 1/3 इज सॉल्यूशन ऑफ गिवन इक्वेशन है सॉल्यूशन. अगर वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा तो वो सॉल्यूशन या रूट नहीं है. अगर वो सेटिस्फाई कर रहा है तो वो उसका सॉल्यूशन और रूट है. अगर सॉल्यूशन और रूट है तो वो उसको 100% सेटिस्फाई करेगा ही करेगा. इज दैट क्लियर? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज If 2/3 and 1 are solution of equation mx square plus mx plus 6 equal to 0, find m and n. हमें बताना है कि m और n की वैल्यू निकालनी है. 2/3 और 1 सॉल्यूशन है, गिवन दिया हुआ है. अगर सॉल्यूशन है तो वो इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा. अगर सॉल्यूशन है तो इट सेटिस्फाई दिस इक्वेशन. देयरफॉर m पहला सेटिस्फाई करेगा 2/3 की स्क्वायर
n 2 by 3 plus 6 equal to 0. So what we get? 4 over 9 m plus 2 n over 3 plus 6 equal to 0. ठीक है? We take LCM. 4m plus 6n or 9 6 are 54 equal to, this is the required equation 1. ठीक है? And 1 is also satisfy this equation because given है कि 1 भी इसका solution है. जब x 1 है, तो equation क्या आ गई? M into 1 square n into 1 plus 6 equal to 0, यानि के m plus n plus 6 equal to 0. This is the second equation. Now, we solve this equation simultaneously. You study the simultaneously method. We can use substitution method. We can use elimination method. We can use cross multiplication method. That is up to your requirement. तीनों में से कोई भी मेथड लगा के आप इसको सॉल्व कर सकते हो. एलिमिनेशन मेथड भी लगा सकते हो, सब्स्टिट्यूशन मेथड भी लगा सकते हो और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड भी लगा सकते हो. आई यूज एलिमिनेशन मेथड. सो मल्टीप्लाइड द सेकंड इक्वेशन बाय 6, वी गेट 6m प्लस 6n प्लस 36 इक्वल टू 0. Now, subtracting. जब इन दोनों को subtract करा, 4m minus 6m, what we get? Minus 2m. 6n minus, ये कट गया. 54 minus 36. तो क्या आ जाएगा आपके पास? 80. So, 2m is equal to 18. And m की value क्या आई आपके पास? 9. We substitute this value of m here and calculate the value of n. So, from second, m ki value kya thi? 9 plus n plus 6 equal to 0. 9 plus 6 is what? 15. So, udhar jayega to kya jayega? Minus 50. M की वैल्यू 9 आ गई और N की वैल्यू क्या आई आपके पास? Minus 15. Is that clear? समझ आया कि नहीं? ठीक है. So, अगर solution है, तो वो उस equation को क्या करेंगे? Satisfy करेंगे आपके पास. Here there are the two solution. One is 2 by 3 and one is 1. So, 2 by 3 उसको satisfy करेगा x की. जहां जहां x है, वहां 2 by 3 substitute कर देंगे, simplify करा और एक equation बना ली. और वो equation दो variable में आई और एक m था और एक n था. 1 भी इसका solution है, तो 1 इसको satisfy कराया, तो एक equation है. अब आपके पास दो equation आ गई. अब इन दो equations को solve करके आपने m और n की value निकालनी है. वो value आप cross multiplication method से निकाल सकते हो, आप elimination method से निकाल सकते हो, आप substitution method से निकाल सकते हो, आपको तीनों आते हैं. तो आपकी मर्जी है कि आपको किस method से निकालना है. मैंने elimination method use करा है, अब कोई भी method use करके m और n की values को find out कर सकते हो. एक तो इस तरह के questions आएंगे आपके पास. एक तो simple question पूछे जा सकते हैं 1 और 2 mark में कि बताओ कि ये quadratic है कि नहीं है. और एक तरह के क्वेश्चंस तो अक्सर आते हैं कि m और वेरिएबल्स की m और n या p और q की वैल्यू निकालो अगर ये उसके रूट्स हैं. और अगर रूट्स हैं तो वो इक्वेशन को क्या करेंगे? सेटिस्फाई करेंगे और उसको सॉल्व करने के बाद आप वेरिएबल की वैल्यू निकाल सकते हैं. इज दैट क्लियर? एक और क्वेश्चन करते हैं हम लोग. X is equal to 1, 1 by 2 is the solution of 2x square px minus 6 equal to 0. Find p. So, ये उसका solution है, मतलब ये उसका 0 है या कह सकते हैं root है.
तो रूट और जीरो हमेशा इक्वेशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई। और ये किसमें दिया हुआ है आपको, मिक्स टर्म में। तो आप इसको कैसे लिखोगे, टू वन जो टू प्लस वन इट्स थ्री बाई टू, थ्री बाई टू इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। टू इंटू थ्री बाई टू स्क्वायर प्लस पी थ्री बाई टू माइनस सिक्स इक्वल टू जीरो। सो आफ्टर सॉल्विंग वी गेट थ्री थ्री जो नाइन ओवर फोर प्लस थ्री पी ओवर टू माइनस सिक्स इक्वल टू जीरो। नाउ सॉल्व इट, टेक द एलसीएम, टू नाइन प्लस थ्री पी माइनस ट्वेल्व इक्वल टू जीरो। जब एलसीएम पूरे के नीचे जाता है तो ये खत्म हो जाता है, तो वी गेट थ्री पी माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो। थ्री पी इज इक्वल टू थ्री, और p की क्या वैल्यू आ गई आपके पास, वन। इज दैट क्लियर, p की क्या वैल्यू आ गई आपके पास, वन। यू कैन सॉल्व द फर्स्ट एक्सरसाइज लाइक दैट, इज दैट क्लियर। तो आपके पास इस तरह का भी क्वेश्चन आ सकता है कि अगर ये उसका एक ही वेरिएबल होता है कि ए फिर एक ही सोल्यूशन दिया होगा। अगर दो वेरिएबल थे तो हमें दो सोल्यूशन दिए हुए थे ताकि हमारे पास दो इक्वेशन आ जाए और उनको सॉल्व करके हम लोग वेरिएबल्स की वैल्यूज निकाल सके। पिछले क्वेश्चन में आपको दो सोल्यूशन थे और अननोन वेरिएबल्स भी दो थे जिनकी हमें वैल्यूज निकालनी थी। इस क्वेश्चन में एक ही सोल्यूशन था और अननोन वेरिएबल भी एक ही था जिसकी हमें वैल्यू निकालनी है। और बात असल में ये है कि सोल्यूशन रूट जीरो हमेशा इक्वेशन को क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। एक्स को क्या करेंगे, हमेशा ही सेटिस्फाई करेंगे। जो भी अननोन वेरिएबल है उसको सेटिस्फाई करेंगे, और सेटिस्फाई करने के बाद हम बाकी की वैल्यूज निकाल सकते हैं। ये तो ऐसे क्वेश्चन थे जिनमें हमें सोल्यूशन दिया हुआ था, या हमने वो करा कि ये उसका बताओ सोल्यूशन क्वाड्रेटिक है कि नहीं है, या सोल्यूशन है कि नहीं है। लेकिन हमने ऐसे ऐसे कोई क्वेश्चन नहीं करा कि हमें क्वाड्रेटिक दिया हो और हमें बिना सोल्यूशन दिए और हमें उसके सोल्यूशन निकालने पड़ जाए। क्वाड्रेटिक दिया हो और हमें उसके सोल्यूशन निकालने पड़ जाए तो उसके हमारे पास तीन मेथड्स हैं टू सॉल्व द क्वाड्रेटिक इक्वेशन। जैसे आपके पास अगर क्वेश्चन आए सॉल्व क्वाड्रेटिक इक्वेशन, फिर आपको क्वाड्रेटिक दी हुई है ए एक्स प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो, उसको सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के आपके पास तीन मेथड्स हैं। पहला फैक्टराइज मेथड, जो आपने लास्ट क्लासेस में करा है। दूसरा आपके पास कंप्लीट स्क्वायर मेथड, ये बहुत लेंथी मेथड है। थर्ड फॉर्मूला मेथड, जो हम अक्सर अप्लाई करते हैं। फैक्टराइज मेथड, फैक्टराइज मेथड यू हैव स्टडीड इन लास्ट क्लास बाय सप्लीटिंग मिडल टर्म। हम कोफिशिएंट ऑफ एक्स को इस तरह से तोड़ते हैं कि सम करके बी आ जाए और प्रोडक्ट करके ए और सी आ जाए। सो दिस इज कॉल्ड द फैक्टराइज मेथड। आपने सेवन्थ एट में नाइन्थ में करे हैं ये मेथड्स। क्या है, बाय सप्लीटिंग मिडल टर्म। सप्लीटिंग मिडल टर्म क्या था कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स को ब्रेक करो इस तरह से कि सम करके तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स आ जाए, और प्रोडक्ट करके अगर उनका प्रोडक्ट करे और ए और सी के बराबर हो। दिस मेथड इज कॉल्ड फैक्टराइज मेथड। फॉर एग्जांपल हम बात करें 3x square 5x plus 2 equal to 0 सॉल्व। तो हम इसको सॉल्व कर रहे हैं बाय फैक्टराइज मेथड, जो आपने पिछली क्लासेस में करा है। हमने 5 को इस तरह से तोड़ना है कि सम करके तो 5 आए लेकिन प्रोडक्ट करके 3 2 जा 6 आए। सो 3x square 5 को स्प्लिट अप करेंगे 3 plus 2x plus 2 equal to 0। 3 प्लस टू फाइव है,
और 3 2s आर 6 है. 3x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 2x प्लस 2 इक्वल टू 0. उन सो उन्हें दोनों जो 3x कॉमन कर दिया, सो वी गॉट x प्लस 1, वी टेकन 2 आउटसाइड, x प्लस 1 इक्वल टू 0. सो x प्लस 1, 3x प्लस 2 इज इक्वल टू 0. हियर सॉल्यूशंस आर x इक्वल टू माइनस 1 एंड माइनस 2 बाय 3. हियर सॉल्यूशंस आर, वन सॉल्यूशन इज x इक्वल टू माइनस 1 एंड सेकंड सॉल्यूशन इज माइनस 2 बाय 3. This factorize method you can study it in earlier classes. हम क्या करते हैं इसमें, by separating the middle term. Middle term इसमें क्या थी, 5x. 5x को इस तरह से तोड़ना है कि sum करके 5 आए और product करके 3 2s are 6 है. So we split 5x is equal to 3 plus 2. 3 plus 2 is 5 but 3 2s are 6. So pair बना दिया. फिर उसके बाद taken 3x common निकल रहा है, अंदर क्या रह गया x plus 1. यहां से plus 2 common निकल रहा है, अंदर क्या रह गया x plus 1. x plus 1 दोनों में है, taken outside you get 3x plus 2. either this is 0 or this factor is 0. so x की value, जब ये 0 हुआ तो x की value आई minus 1, जब ये 0 हुआ तो x की value इधर जाई minus 2 by 3. सॉल्यूशंस आर, एक माइनस 1 आया और एक माइनस 2 बाय 3. मैंने शुरुआत में बोला था कि जितनी डिग्री होती है उतने ही सॉल्यूशन होते हैं. डिग्री क्या थी, 2, तो सॉल्यूशन भी कितने निकले, 2. नंबर ऑफ सॉल्यूशन एंड नंबर ऑफ जीरोस आर ऑलवेज इक्वल टू द डिग्री ऑफ इक्वेशन. याद रखना है, नंबर ऑफ सॉल्यूशंस आर ऑलवेज इक्वल टू द degree of equation. This is the one method. This method is called factorize method. ठीक है, this method we done in earlier classes. Now second method is complete square method. Complete square method बहुत lengthy method है. ये तभी लगाना है अगर पेपर में मेंशन करा हुआ है कंप्लीट स्क्वायर से करो, अदरवाइज जरूरत नहीं है. अदरवाइज या तो हम फैक्टराइज मेथड लगाएंगे या हम फार्मूला लगाएंगे. अगर मेरे से फैक्टराइज मेथड इजीली हो जाता है, स्प्लिटिंग इजी हो जाती है, तो फैक्टराइज लगाएंगे, नहीं तो फार्मूला लगाएंगे. ठीक है, कंप्लीट स्क्वायर मेथड क्या है, कैसे करना है और फार्मूला क्या है, हम अगली क्लास में करेंगे. Is that clear?